نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا मैं इनसे को लेकर के यहीं आ जाए, आकर पिए बैठ कर अपनी चाय वाय लेकर यहीं आ जाए। نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बुजुर्गों और भाइयों, ये एक गैर मुतालिक बात है जो मौजू चल रहा है, उससे गैर मुतालिक बात है। इल्म हासिल करने का कोई ज़माना नहीं, कोई भी दुनिया का इल्म हो या दीन का इल्म हो, आदमी हासिल करना चाहे तो ज़िंदगी के हर मरहले में इल्म हासिल कर सकता है। दुनिया का इल्म हो उसे भी हासिल कर सकता है, दीन का इल्म हो उसे भी हासिल कर सकता है, उसके कोई ज़माना नहीं। ये ठीक है कि जब तक कोई जिम्मेदारी सर पे ना आ पड़े, उससे पहले पहले इल्म हासिल कर लिया जाए तो सुभान अल्लाह। जब कोई जिम्मेदारी सर पे आ पड़ती है तो फिर इल्म हासिल करने में जतन करना पड़ता है, कोशिश करनी पड़ती है, मजबूत इरादे से काम लेना पड़ता है। और कोई जिम्मेदारी जब तक नहीं है वहाँ तक आदमी फारिगुल बाल है। माँ हेच न दारे गमे हेच न दारे, हमारे पास कुछ है ही नहीं, हमें किसी चीज़ का गम भी नहीं,
ما دستار نداریم غم پیچ نداریم, ہمارے پاس پگڑی ہی نہیں ہے جو ہمیں آئینہ سامنے رکھ کر دیکھنا پڑے کہ پگڑی کا پیچ کیسا آیا, ہمیں اس کی ضرورت نہیں, ہمارے پاس پگڑی نہیں. تو جب تک کوئی ذمہ داری نہیں ہے وہاں تک بہت سہولت سے علم حاصل ہو سکتا ہے, لیکن ایسا سمجھنا کہ اب ہم بڑے ہو گئے, ذمہ داریاں ہمارے سرا پڑی, بوڑھے طوطے کیا پڑھیں گے, یہ صحیح نہیں. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے, تعلموا قبل ان تسودوا, علم سیکھ لو اس سے پہلے کہ تم سردار بنا دیے جاؤ. تعلموا قبل ان تسودوا, یعنی تم پر ذمہ داریاں آ جائیں, ان ذمہ داریوں کے آنے سے پہلے علم سیکھ لو. یہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے, اس کا مطلب یہ کہ اس عمر میں, اس ایج میں جب کوئی ذمہ داری سر پر نہ ہو تو بہت سہولت سے علم حاصل کیا جا سکتا ہے. بعد میں ہر ایک کے بس کا نہیں علم حاصل کرنا, لیکن اگر کوئی چاہے تو ہر ایک علم حاصل بعد میں بھی کر سکتا ہے, دنیا کا بھی کر سکتا ہے, دین کا بھی کر سکتا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے دین کا سارا علم بڑی عمروں میں حاصل کیا ہے. صحابہ کوئی بچے تھوڑے مسلمان ہوئے تھے, مختلف عمروں میں صحابہ نے اسلام قبول کیا تھا. کیوں آپ حضرات اتنے دور کیوں بیٹھے ہیں, وہاں تک مجھے دیکھنا پڑتا ہے, قریب آ جاؤ میرے بھائیوں, قریب آؤ, سب کے ساتھ مل کر بیٹھنے میں برکت ہے, اور قریب ہو جاؤ, مل جاؤ آپس میں, جگہ مت چھوڑو بیچ میں, جتنا اجتماع ہوگا اتنی برکت ہوتی ہے اس میں. تو میں کہہ رہا تھا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے مختلف زمانوں میں علم حاصل کیا ہے. دنیا کے کاروبار اور دھندے چھوڑ کر علم نہیں حاصل کیا ہے, دنیا کے تمام کاموں کے ساتھ علم حاصل کیا. جب صحابہ دنیا کے سارے کام, کھیتی وہ کرتے تھے, کھیتی صحابہ کرتے تھے, تجارت بزنس صحابہ کرتے تھے, جہاد صحابہ کرتے تھے, سارے ہی کام وہ کرتے تھے, اور سارے کاموں کے ساتھ دین کا مکمل علم حاصل کیا, قرآن حفظ کیا, قرآن کا ناظرہ پڑھا, قرآن حضور سے سیکھا سمجھا, حضور کی حدیثیں یاد کی, ان میں غور و فکر کیا, سارا ہی دین صحابہ نے مشاغل کے ساتھ حاصل کیا ہے. تو جب صحابہ مشغلوں کے ساتھ سارا دین حاصل کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. اور وہ کس کس طرح سے علم حاصل کرتے تھے, عجیب عجیب طریقے تھے ان کے. ایک صحابی ہیں حضرت عقبہ ابن عامر, وہ کہتے ہیں میری اور حضرت عمر کی دونوں کی اونٹ چرانے کی باری تھی. عربوں کے پاس اونٹ ہوتے ہیں اور اونٹ چرانے پڑتے ہیں, اور اونٹوں کو چرانے کے لیے دور میلوں دور جانا پڑتا ہے, جیسا یہاں ہرا بھرا ملک ہے. عرب ایسا ہرا بھرا ملک نہیں, کہیں کہیں درخت ہیں, تھوڑے سے پتے, تو درختوں کو چرانے کے لیے میلوں جانا پڑتا ہے. صبح اونٹ لے کر چلیں گے تو شام کو نہیں, عشاء کے وقت اونٹ لے کر واپس آئیں گے. تو حضرت عقبہ ابن عامر فرماتے ہیں کہ میری اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اونٹ چرانے کی باری تھی. ایک دن دونوں کے اونٹ لے کر میں چرانے چلا جاتا تھا, اور حضرت عمر دن بھر حضور کے پاس مسجد نبوی میں رہتے تھے اور علم حاصل کرتے تھے. رات کو
हजरत उकबा जब ऊंट चरा कर घर आएंगे तो दिन भर में जितनी बातें उन्होंने हुजूर से सुनी है वो सब उनको बता दें। दूसरे दिन दोनों के ऊंट लेकर के हजरत उमर चराने चले गए और दिन भर हजरत उकबा हुजूर की मजलिस में रहते थे और दिन भर में जितनी बातें पढ़ते थे, सीखते थे, जानते थे, रात को जब हजरत उमर ऊंट लेकर आ जाए तो सारी बातें उनको बता दें। ऊंट भी चराने हैं, ऊंट चलाएंगे नहीं तो कैसे काम चलेगा, और इल्म भी हासिल करना है तो ड्यूटी बना रखी। काम से फारिग हुए, थोड़ा सा आधा घंटा घंटा बच गया, दौड़ कर मस्जिद नबी में पहुंच गए। वहां तालीम व तालुम के हलके लगे हुए हैं, पढ़ना पढ़ाना हो रहा है, घंटे पर बैठ गए और जाकर एक घंटे में जितना इल्म हासिल करना था हासिल कर सकते, कर लिए। आम सहाबा ऐसा ही करते कि दो काम से फुर्सत मिली फौरन मस्जिद नबी में पहुंच गए। हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु बहुत हदीसे बयान करते हैं, तो किसी ने उनसे एक सवाल किया कि आप कदीमुल इस्लाम तो नहीं हो, सन 7 हिजरी में मुसलमान हुए हैं हजरत अबू हुरैरा और 4 साल हुजूर की खिदमत में रहे हैं और दूसरे सहाबा बहुत पहले मुसलमान हुए हैं, तो वो लोग तो इतनी हदीसें बयान नहीं करते, आप इतनी हदीसें कहाँ से बयान करते हैं? तो उन्होंने 2 वजह बयान की कि मैं इतनी हदीसें इसलिए बयान करता हूँ कि मेरे भाई अंसार वो बागों में और खेतों में मशगूल रहते थे। अंसार के पास में बागात और खेत थे, उसमें काम करते थे। मेरे भाई अंसार खेतों में और बागों में मशगूल रहते थे और मेरे भाई मुहाजिरीन बाजार में मशगूल रहते थे। उनके पास खेती नहीं थी, उनके पास बिजनेस थी, तो मुहाजिरीन बाजार में मशगूल हैं, अंसार खेतों में बागों में मशगूल हैं। मेरा न बाग था न मेरा कोई कारोबार था, मुझे तो सिर्फ रोटी चाहिए 2 वक्त, उसके लिए मैं मस्जिद नबवी ही में पड़ा रहता था। मस्जिद नबवी में एक चबूतरा था, मस्जिद से बाहर था, अब तो नहीं है बाहर, अब तो अंदर ही आ गया। पहले वो मस्जिद से बाहर चबूतरा था। हुजूर की मस्जिद का नक्शा ये था कि जब मस्जिद बनी तो नॉर्थ की तरफ किबला था, मेहराब वहाँ बनी थी और बैतुल मक़दिस की तरफ नमाज पढ़ी जाती थी, तो साउथ ये मस्जिद का पिछला हिस्सा था, मेहराब इधर है नॉर्थ की तरफ। ये जो साउथ का हिस्सा है, ये जो मस्जिद का पिछला हिस्सा है, यहाँ हुजूर के लिए तमाम कमरे बने थे, पूरी लाइन कमरों की बनी थी। फिर जब यहाँ से लाइन यूं मुड़ती थी तो पहला कमरा हजरत अबू बकर का बना था, फिर हजरत उमर का बना था, फिर हजरत अब्बास का दूसरे कमरे बने थे। और यूं जब लाइन मुड़ती थी तो लाइन मुड़ने के बाद पहला इसका एंड और इसका बिगिनिंग लाइन मुड़ने का वहाँ कमरा हुजूर का बना था जिसमें हजरत हफ्सा रहती थी। फिर उसके बाद जो नंबर 1 कमरा था उसमें हजरत आयशा रहती थी, उसी में हुजूर की खबर है। उसके बाद हजरत फातिमा और हजरत अली का कमरा था और उसके बाद फिर वो चबूतरा था जिस पर तालिब इल्म सोते थे। ये सब हिस्सा मस्जिद से बाहर है, मस्जिद में है, ये सब हिस्सा मस्जिद में है और मस्जिद से बाहर है, यानी जिसको हम इबादत खाना कहते हैं, खास पर्व पर नमाज पढ़ने की जो जगह उसमें नहीं, लेकिन मस्जिद के अहाते में। फिर 16-17 महीने के बाद में तहवील क़िबला हुई और मेहराब इधर नॉर्थ में से साउथ में आ गई, क्योंकि मदीना से बैतुल्ला साउथ की तरफ है, जुनूब की तरफ। यूं हुजूर के सारे कमरे सामने आ गए, जिदारे किबली में आ गए, वरना किबले की दीवार में इमाम का कमरा भी नहीं बनाया जाता, यहाँ किबले की दीवार में थोड़ी इमाम का कमरा बनाया जाता, उधर बनाते। फिर हुजूर के सारे घर किबले की दीवार में कैसे, वो किबले की दीवार में यूं आ गए थे, जिस वक्त वो कमरे बने थे उस वक्त ये बैक साइड थी, किबला इधर था। फिर वहाँ से किबला जब यहाँ चला आया तो ये मकान सब सामने हो गए, मगर हुजूर ने इनको नहीं तोड़ा। क्यों नहीं तोड़ा?
इसलिए कि ये हुजूर के बाद वक्फ हो जाने वाले हैं, ये हुजूर की जाती मिल्कियत नहीं होंगी जो वरसा में तकसीम हो, ऐसा नहीं होगा। अम्बिया जो कुछ ममलू का अपनी मिल्कियत छोड़ते हैं वो सदका होती है उम्मत के लिए। तो अब हुजूर चंद दिन के बाद जब हुजूर दुनिया से चले जाएंगे तो ये सारे कमरे मस्जिद में ही आने, ये कमरे यहाँ रहने नहीं है, आरजी हैं, इसलिए वो कमरे वहाँ रहने दिए गए, उनको नहीं तोड़े गए। बहरहाल मैं ये कह रहा था कि ये सुफ़ा जो चबूतरा है ये मस्जिद में है और मस्जिद में नहीं है। इसी तरह इस मस्जिद के जब ये इधर क़िबला चला आया तो अब इधर जो बैक हो गया उस बैक में और इहाता था, मस्जिद का इहाता था, उसी इहाते में मुसल्लल जनाइज था, जनाजे पढ़ने की जगह इधर अलग मस्जिद के इहाते में बनी हुई थी और इतनी जगह थी कि उसकी एक सफ में तकरीबन 100 आदमी खड़े होते थे। ऐसा जनाजों की नमाज पढ़ने की जगह बनी हुई थी, ये सब इहाता है। जैसे आप हजरात ने हिंदुस्तान में देखा है कि मस्जिद का एक इहाता है, उसमें वजू खाना भी है, गुसल खाना भी है, बैतुल खला भी है, खाली जगह भी पड़ी है, इमाम का कमरा भी है, कुछ किराए पर देने के भी कमरे होते हैं, ये सब मस्जिद कहलाती है। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में एक अदब सिखलाया गया है, ये मत कहो मैं मस्जिद में पेशाब करके आता हूँ। ये लोग ये जुमला इस्तेमाल करते हैं, हालांकि मस्जिद में पेशाब करके आता हूँ इसका मतलब थोड़ी है मस्जिद के अंदर, मस्जिद के इहाते में जो पेशाब खाना है उसमें पेशाब, उसने रुकना मैं मस्जिद में पेशाब करके आऊँ। तो हमारे यहाँ अदब सिखलाया जाता है कि ये बदतमीजी का जुमला है, मामू को मामू जान कहो, बाप का साला क्यों कहते हो। तो हिंदुस्तान में ये अदब सिखलाते हैं कि ये जुमला मत कहो कि मैं मस्जिद में पेशाब करके आता, हालांकि जो मस्जिद में पेशाब करने गया कोई इबादत खाने में थोड़े पेशाब कर रहा हो, तो मुतालिक का हिस्सों में पेशाब खाने बने हुए हैं उनमें करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो हदीस हैं, एक हदीस है एक मेहमान आए, उन्होंने ऊँट मस्जिद में लाकर बिठाए, बाहर से गांव से एक मेहमान आए जो मुसलमान होकर इल्म हासिल करने के लिए आए हैं, उन्होंने ऊँट लाकर मस्जिद में बिठाए, बुखारी में रिवायत है। बाज़ ज़रूरत से ज़्यादा अक्लमंद ये समझते हैं कि वो नमाज पढ़ने की जो जगह इबादत खाना है वहाँ ऊँट बिठाए, तो भैंसे बांधो मस्जिद में। बाज़ अक्ल के कोरे ऐसा समझते हैं उस हदीस को। इसी तरीके से दूसरी हदीस है कि एक मरतबा हबशियों ने नेजे का खेल खेला, उनके पास में छोटा सा नेजा, ये तो तीर होता है, एक छोटा सा नेजा होता है, उसे हाथ से मारते हैं और इसके हबशी बड़े माहिर होते हैं, तो इसका खेल खेला। हज़रत आयशा ने हुजूर से कहा या रसूलल्लाह मुझे देखना है, तो हज़रत आयशा हुजूर दरवाजे पर खड़े हुए अपने और हज़रत आयशा पीछे खड़ी हुई और कंधे पर इससे हुए उन्होंने वो खेल देखा। कुछ लोग हैं इस मुल्क के अंदर वो ये समझते हैं कि मस्जिद में कराटे भी खेलो, जब हबशियों ने नेजों का खेल खेला है तो हम कराटे क्यों नहीं खेल सकते, टेनिस ये सब क्यों नहीं कर सकते। अरे ये सब हुआ था मस्जिद में, मस्जिद का मतलब कि इबादत की जगह में थोड़े ही हुआ था, वो जो इहाता पड़ा हुआ है, मुताल्लिक का हिस्सा पड़ा हुआ है जहाँ जनाजों की नमाज पढ़ी जाती थी, वहीं ऊँट भी बांधे गए थे और वहीं ये सब, और आज भी हमारी मस्जिदों में इन जगहों पर पेशाब खाने बैतुल खला सब बनते हैं, तो क्या उस मस्जिद में बैतुल खला क्या इबादत की जगह में बैतुल खला पेशाब खाना बनाएं, वो मुताल्लिक का हिस्सा है। मगर कहेंगे यही कि मैं फला मस्जिद में पेशाब करके आए, फला मस्जिद में इस्तंजे से फारिग होकर आए, बोलते यही हैं, मगर अकल से कुछ समझ ना पड़े। अगर आदमी अकल से बिल्कुल पैदल हो जाए तो फिर उसका तो क्या इलाज है। तो मैं असल मजमून में ये समझा रहा था कि हज़रत अबू हुरैरा ने कहा मुझे मेरा कोई धंधा नहीं था, मेरे पास ज़मीन नहीं थी, बाग नहीं था, बिजनेस नहीं थी, तिजारत नहीं था, मुलाजमत नहीं थी, नौकरी नहीं थी, मैं तो दोपहर सुबह और शाम रोटी मिल जाए पेट भर करके उसी के लिए मस्जिद ही में चबूतरे पर पड़ा रहता।
ये चबूतरा बोर्डिंग थी उन तालिब इल्मों की, और ये भी मस्जिद के अंदर थी, मस्जिद के अंदर यानी उर्फी मस्जिद में, हकीकी इबादत खाने में नहीं, इबादत खाने में नहीं। एक मरतबा हदीफ है, एक मरतबा हुजूर तशरीफ ले जा रहे और हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में सोए हैं, तो हुजूर ने पैर लगाया और उठाया और फरमाया अल्लाह अरा का नाइमन फिल मस्जिद, मस्जिद में क्यों लेटे हो, क्यों सोए हो? डांटा हुजूर ने, हल्की सी डांट है, अल्लाह अरा का नाइमन फिल मस्जिद, मस्जिद में क्यों सोए हो? ये हुजूर ने डांटा उनको, हल्की सी डांट है, बहुत सख्त डांट नहीं, बहुत हल्की सी डांट है, मगर मस्जिद में सोने पर हुजूर ने हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी को डांटा है। और ये असहाबे सुफ़ा जो उसी चबूतरे पर सोते थे, ये इहाते में था, मस्जिद में दाखिल नहीं था, मस्जिद से बाहर था। तो हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी ने कहा ग़लबतनी ऐनाया या रसूल अल्लाह, मैं सोने के इरादे से नहीं सोया, बैठे बैठे एकदम नींद आ गई और पड़ गया। ग़लबतनी ऐनाया, मेरी दोनों आँखें मुझ पर गालिब आ गई, यानी मैं सोने के इरादे से नहीं सोया, बहुत सी मत मसीह बैठे बैठे नींद आती है, आदमी पड़ जाता है। तो हुजूर कुछ नहीं बोले, तशरीफ ले गए, मगर हुजूर ने मस्जिद में सोने पर डांटा। लेकिन ज़रूरत हो, ज़रूरत क्या काम अलग है। हज़रत इब्न उमर, अब्दुल्लाह इब्न उमर फरमाते हैं कि जब हमारे अब्बा हज़रत उमर हिजरत करके मक्का से मदीना आए, तो इन बेचारों ने आकर के मुहाजरीन ने झोंपड़े बनाए थे, अब ये जो नौजवान लड़के हैं ये कहाँ लेटें? तो इब्न उमर फरमाते हैं मैं और मेरे जैसे नौजवान लड़के, नौजवान के माने अभी बालिग नहीं हुए, नौजवान का मतलब भी बालिग नहीं हुए, हम जैसे नौजवान लड़के थे, ये सब मस्जिद नबवी में सोते थे, और मस्जिद नबवी का कोई किवाड़ नहीं थे, रात में कुत्ते आते थे जाते थे। अब एक ज़रूरत है, क्यों नए नए हिजरत करके आए हैं, बाप ने बेचारे ने एक छोटा सा झोंपड़ा बनाया है, अभी ये 10 12 13 14 साल के लड़के घर में कहाँ कैसे लेटेंगे, ये सब मस्जिद में लेट रहे। फिर जब थोड़ी गुंजाइश हो गई तो हुजूर ने नौजवानों में, यूथ में तकरीर फरमाई और फरमाया या माशर शबाब मन इस्तफा अमिन कुमुल बातफलीतवज फ़ैन्नहु अहसन फिलफर्ज व अगबुलबसर। हुजूर ने फरमाया वो जवानों, तुम में से जो भी घर बसा सकता है वो शादी कर ले, मस्जिद में न पड़ा रहे, जो तुम में से घर बसा सकता है, कुछ झोपड़ा बनाने के लिए भी 4 पैसे हाथ में चाहिए, शादी करने के लिए मेहर देने के लिए कुछ चाहिए, अब अपना ही तो रोटी का फिक्र है, बीवी आएगी तो उसके खर्चे का भी फिक्र करना पड़ेगा। तो फरमाया कि तुम में से जो घर बसा सकता है वो शादी कर ले। हुजूर ने फरमाया शादी के 2 फायदे हैं, एक आदमी की निगाह नीची हो जाती, अब उसे ताकने झांकने की ज़रूरत ही नहीं रहती, उसकी ज़रूरत जायज महल में पूरी है। दूसरा हुजूर ने फरमाया कि इससे शर्मगाह की हिफाजत हो जाती, शर्मगाह के गुनाह नहीं होते हैं, शादी हो जाए। तो बहरहाल ये नौजवान जब बड़े हो गए तो हुजूर ने तकरीर करके उनको तरगीब भी, शादी करो। लेकिन जब तक ज़रूरत थी, इस्लाम के दौर अव्वल में हिजरत होते ही फौरन ज़रूरत थी, तो कुछ वक्त के लिए ये नौजवान मस्जिद में सोते थे, ये आर्जी हुक्म है, ये कोई असल मसला नहीं। ऐसा ही एक मरतबा हुजूर हज़रत फातिमा के यहाँ गए, हज़रत आयशा का ये कमरा है और उससे नेक्स्ट हज़रत अली और हज़रत फातिमा का कमरा है, इस वक्त जो मस्जिद नबी में रोज़ा बना हुआ है उस रोज़े में हज़रत आयशा वाला कमरा भी है और हज़रत फातिमा वाला कमरा भी उसमें शामिल है। गए, किसी ज़रूरत से हुजूर ने पूछा तेरे चचाजाद भाई कहाँ हैं? अन इब्न अम्मे का, हज़रत अली हज़रत फातिमा के चचाजाद हैं। तो हज़रत फातिमा ने कहा कि या रसूलल्लाह मुझसे नाराज़ हो गए हैं एक बात पर, और नाराज़ होकर घर से निकल गए। मियाँ बीवी में जहाँ बासन होते हैं बजते हैं, मियाँ बीवी में इसी बात पर नाचाकी होती,
तो हजरत फातिमा ने कहा कि वो मुझसे एक बात पर नाराज़ हो गए हैं और नाराज़ होकर घर से निकल गए हैं, मालूम नहीं कहाँ गए। तो हुजूर उनको तलाश करने निकले तो वो मस्जिद नबवी में एक जगह सोए हुए, और सोए गर्मी का ज़माना था, सोए भी इस तरीके पर थे कि जो चादर कुर्ते की जगह पर ओढ़ते हैं वो चादर गिर गई थी, पसीना आया था और रेत और मिट्टी जो थी वो उनके बदन पर लगी हुई थी। अब बेखबर सोए, हुजूर तशरीफ़ ले गए और बैठे और उनके बदन पर से मिट्टी झाड़ी और ये फरमाया, कुम या अबा तुराब, उठो ए मिट्टी वाले। उस दिन से हजरत अली ने अपनी कुनियत ही अबू तुराब कर ली, और हुजूर उनको मना करके उठा करके, कोई बात नहीं की, हुजूर उनको उठा करके घर ले आए, घर ले आए, झगड़ा ख़त्म। मियाँ बीवी का झगड़ा तो ऐसे ही हो भी जाता है ऐसे ही, और ख़त्म भी ऐसे ही होता है, उसके लिए बाकायदा कोई बैठ करके डिस्कस नहीं करनी पड़ती, वो झगड़ा हो भी जाता है वैसे ही खामखा, हुजूर बात बात में झगड़ा होता है और थोड़ी देर में बगैर सॉल्यूशन के सॉल्यूशन आ जाता है। उनको हुजूर ले आए, झगड़ा ख़त्म हो गया। ये एक दूसरी सूरत है मस्जिद में सोने की। अब ये नाराज़ होकर निकले कहाँ जाएंगे, गेस्ट हाउस तो शहर में है नहीं कि जहाँ सो जाए, और यहीं मस्जिद से लगा हुआ घर है, वो जाके सो गए। जैसे हमारे मदरसों में तालिबे इल्म होते हैं और मस्जिद में कभी थोड़ी देर के दोपहर में जाकर पड़ गए। इसी से उलमा ने मसला लिया है कि मुसाफिर मस्जिद में सो सकता है, उसका कोई घर नहीं बेचारा कहाँ सोएगा, ले तो मस्जिद में सो सकता है। तो ये तो दरमियान में दूसरी बातें आ गई। मैं तो असल हजरत अबू हुरैरा का हाल सुना रहा था, उन्होंने कहा मैं मस्जिद में पढ़ा रहता था, मैं मस्जिद में पढ़ा रहता था, ये मस्जिद में पढ़ा रहता था, ये मस्जिद शरई में नहीं पढ़े, ये चबूतरा जो मस्जिद के अहाते में वो उन तालिब इल्मों के ठहरने की जगह थी, और ये फरमाया कि वहाँ भी हमें दो वक्त की रोटी का फिक्र होता था, बाकी वो रोटी भी मिल जाए तो ठीक है, नहीं मिले कोई बात नहीं, पढ़ने में लगे हुए हैं। फरमाते हैं कि कई कई दिन का फाका हो जाता था, मैं बेहोश होकर गिर पड़ता था, तो लोग ये समझते थे कि इसे मिर्गी का दौरा पड़ा है, तो वो मेरी गर्दन पर पैर रखकर दबाते थे। मिर्गी के दौरे के लिए गर्दन में कोई रग है जिसको दबाया जाए पैर से तो वो दौरा ख़त्म होता, तो लोग ये समझते थे इसमें मिर्गी का दौरा पड़ा है, वो पैर रख करके रख दबा रहे हैं, मुझे मिर्गी का दौरा नहीं था, मुझे तो भूख लग रही थी और फाके की वजह से बेहोश होता। फिर उन्होंने एक किस्सा सुनाया कि एक दिन तीन दिन से कुछ खाने नहीं मिला, तीन दिन से खाने को ही कुछ नहीं मिला, जब भूख बर्दाश्त नहीं हुई तो मैं एक जगह पर खड़ा हो गया। हजरत उमर वहां से गुजरे तो मैंने हजरत उमर से कहा, हजरत मुझे एक मसला पूछना है, और कहा मसला वसला मुझे नहीं पूछना था, मैं उनसे गुफ्तगू करूंगा तो गुफ्तगू में वो मेरी भूख का अंदाज़ा करेंगे, फाके का अंदाज़ा करेंगे, घर ले जाकर कुछ खिलाएंगे, इसलिए मैंने कहा हजरत मुझे मसला पूछना है। वो खड़े हो गए, उन्होंने एक वैसे ही फर्जी मसला पूछा, हजरत उमर ने जवाब दे दिया, जवाब देकर बढ़ गए। वो कहते हैं कि मैं मसला जानता था पहले से, मगर मैंने तो इस मकसद से पूछा था। हजरत उमर चले गए, आप खड़े हैं, थोड़ी देर हुई हजरत उमर वहाँ से गुजरे, हजरत उमर ने हजरत अबू बकर गुजरे, तो उन्होंने हजरत से भी कहा हजरत मुझे एक मसला पूछना है, हजरत खड़े हो गए, उन्होंने कोई मसला पूछा, हजरत ने भी जवाब दे दिया और आगे बढ़ गए। अब खड़े हैं, मसला पूछने का फायदा तो कुछ हुआ नहीं। थोड़ी देर हुए हुजूर वहाँ से गुजरे, हुजूर दूर से मुस्कुराए और पूछा अबू हुरैरा कोई मसला पूछना है। हुजूर दूर से मुस्कुराए और दूर से फरमाया कोई मसला पूछना है, ये शर्मा गए। हुजूर ने फरमाया आओ मेरे साथ आओ, घर में तशरीफ ले गए। घर में हुजूर ने पूछा कुछ है खाने को, तो घर वालों ने बताया कि फुला अंसारी साहबी के यहाँ से दूध का एक कटोरा, उसे लकड़ी के बड़े कटोरे होते थे, दूध का एक कटोरा दूध आया हुआ है,
हुजूर ने इनसे कहा तुम्हारे जैसा मसला पूछने वाले कितने हैं चबूतरे पर, जिनके फाके चल रहे हैं, कई दिन से खाना नहीं मिला, ऐसे कितने हैं? तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह 30 हैं, 30 तालिब इलम वहाँ हैं जिनको 3 दिन से खाना नहीं मिला। हुजूर ने फरमाया जाओ सबको बुला लगा। अब वो कहते हैं मैं चला, अब 30 आदमियों को बुला कर लाऊंगा, एक कटोरा दूध है, जब आएंगे तो वो हुजूर मुझी को कहेंगे पिलाओ, और कासिम का बांटने वाले का नंबर आखिर में लगेगा तो मेरे हिस्से में तो क्या आएगा। लेकिन बहरहाल हुजूर का हुक्म था, गए 29 को बुला लाए, वो दीवार से लगकर लाइन से तालिब इलम बैठ गए, अंदर से वो कटोरा आया, हुजूर ने हजरत अबू हुरैरा को दिया कि एक तरफ से पिलाना शुरू करो, एक को पिलाया, दो को पिलाया, सब 30 के 30 पेट भर करके छक करके पी लिया सबने। जब सब पी चुके तो हुजूर ने फरमाया अब तुम पियो, तो हजरत अबू हुरैरा ने खूब पेट भर करके पिया। जब कटोरा रखा हुजूर ने फरमाया फिर पियो, दोबारा उन्होंने जबरदस्ती पिया, कटोरा रखा हुजूर ने फरमाया फिर पियो। उनका यार रसूलल्लाह बंदर जगह ही नहीं हाउसफुल, तो हुजूर ने फरमाया अच्छा लाओ। फिर हुजूर ने लिया और हुजूर ने नोश फरमाया, तो खाना भी मिल जाए तो ठीक है, न मिले तो उसके लिए भी कोई दौड़ धूप नहीं करते थे, उसके लिए भी कुछ नहीं, वो रात दिन पढ़ने में लगे हुए। तो हजरत अबू हुरैरा ने कहा कि मेरे पास हदीस है, मैं इतनी सारी जो हदीसें बयान करता हूँ उसकी तो एक वजह तो ये है कि मेरे अंसारी भाई थे उनको बाघों में काम था, खेतों में काम था, मेरे मुहाजिरी भाई थे उनको बाजार में बिजनेस सौदा तो तजारतें करनी थी, मेरा कोई काम नहीं था, मैं तो दोपहर और शाम की रोटी की फिक्र मुझे होती थी और मैं तो हुजूर की मस्जिद में ही पड़ा रहता था। दूसरी वजह उन्होंने बतलाई, एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अचानक ये फरमाया कोई है जो चादर बिछाए। हजरत अबू हुरैरा खट से उठे और जो चादर उन्होंने कुर्ते की जगह पर ओढ़ रखी थी वो हुजूर के सामने बिछा दी। अब दूसरे तो समझे नहीं कि हुजूर क्या चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं, अचानक हुजूर ने फरमाया कोई है जो चादर बिछाए, तो हजरत अबू हुरैरा ने अपने वो कुर्ते वाली चादर बिछा दी। तो हुजूर ने जो चादर ओढ़ रखी थी वो अपनी चादर उतर करके उस चादर पर झाड़ी, कुछ भी नहीं गिरा, देखने में तो कुछ भी नहीं गिरा, फिर अपनी चादर ओढ़ ली और वहां हजरत अबू हुरैरा से कहा ये चादर अब ओढ़ लो। चुनांचे उन्होंने चादर जमा कर पहले सीने से लगाई फिर ओढ़ ली। कहते हैं इस वाकये के बाद मैंने जो हुजूर का इरशाद सुना कोई इरशाद नहीं भूला। अब ये चांस दूसरे सहाबा को नहीं मिला था, जिसकी किस्मत है वो ले गया, उस वक्त दूसरे सहाबा भी थे मगर इनकी किस्मत में चांस था ये ले गए। तो कहा ये दो वजह हैं जिसकी वजह से मुझे इतनी हदीसें याद हैं, दूसरे सहाबा भी हदीसें सुनते थे मगर इंसान के साथ अल्लाह ने भूल रखी है और ये भूल अल्लाह की एक नेमत है, ये जो भूल है ये अल्लाह की एक नेमत है, अगर ये भूल न हो तो इंसान दुनिया में पनप नहीं सकता। ये तो भूल की बरकत है कि हमारी ज़िंदगी हवादिसात के बाद नॉर्मल हो जाती है। आप गौर कीजिए, एक बाप है, उसका इकलौता बेटा है, मर गया, क्या हाल होता है बाप का? अगर बाप अपने बेटे के मौत का ये सदमा न भूले तो हफ्ते के बाद बाप भी वहीं जाएगा कब्रिस्तान। मगर होता ये है कि सदमा आया, 24 घंटे बहुत जोर का सदमा रहता है, फिर दूसरे दिन हल्का पड़ता है, तीसरे दिन और हल्का पड़ता है, फिर महीने के बाद तो कभी कभी वो सदमा याद आता है, ज़िंदगी नॉर्मल हो गई, और साल भर के बाद तो कोई याद दिलाए तो याद आता है वरना याद नहीं आता। तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया, लोग हार्ट फेल हो जाते हैं, मोमिन हार्ट फेल तो नहीं होगा लेकिन नुकसान तो बहरहाल मोमिन का अगर होगा तो सदमा तो उसे भी होगा। ये जिस वक्त में पहला झटका आता है कितना बड़ा सख्त सदमा होता है, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता हफ्ते 10 दिन के बाद में आदमी भूल जाता है कि क्या नुकसान हुआ, और भूल गया और ज़िंदगी नॉर्मल हो गई।
अपने डिगर पर चलने लगी। ये भूल बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की, इसी भूल के सहारे हम ये दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं। लेकिन हर नेमत हद से बढ़ जाए तो फिर वो नकमत बन जाती है। कोई भी नेमत हो हद से बढ़ जाए तो वो नकमत बन जाती है। घी अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन एक लीटर पी लो, एक किलो पी लो घी एक साथ, तो लोटा लेकर भागते भागते थक जाओ। कभी घी तो अल्लाह की नेमत, अल्लाह की नेमत उसकी लिमिट एक हद तक है। मेरे खालाजाद भाई हैं मौलवी हैं, गर्मियों के जमाने में एक किलो शहद खरीद के लाए, थोड़ा सा गए, वो हमारे पूरे इलाके के बड़े थे, उनसे जाकर कहा कि हजरत ये सूरत हुई है, ये गर्मी के दाने, तो उन्होंने दवा ऐसी जो मुसक्किन दवा हो जिससे पुंसिया बैठ जाए। जब दवा देकर पैसे वैसे दे दिए तो उन्होंने कहा हजरत मुझे एक मसला भी पूछना है। पूछो भाई। उन्होंने कहा कि मैंने शहद खाया और ये पुंसियाँ निकली, मेरी समझ में नहीं आया। शहद को तो अल्लाह ने कुरान में फरमाया है फीह शिफा उल्लिन्नास, शहद में लोगों के लिए शिफा है, पर मैं तो शहद खाकर बीमार पड़ गया। तो उन्होंने कहा मौलवी साहब अल्लाह ने फरमाया है फीह शिफा उल्लिन्नास, ये नहीं फरमाया फी शिफाउन लिल भैंस, फी शिफाउन लिल भैंस नहीं फरमाया है। ये तुमने जो एक दिन तीन दिन में एक किलो चाट गए हो या इंसान का काम है, भैंस का काम है। तो हर नेमत आप गौर कीजिए, बारिश कितनी बड़ी अल्लाह की नेमत और रहमत, लेकिन एक हद तक, उस हद से आगे हो जाए तो फिर वो तूफान नूह बन जाता है, वो तूफान नूह बन जाता है। तो हर नेमत, लिहाजा भूल भी एक नेमत है, वो नेमत अपनी हद में रहे तो नेमत है, वो हद से बढ़ गई। कुरान का हाफिज था, कुरान ही भूल गए, अब ये नेमत नहीं, ये भूल तो अजाब है। ये कुरान भूलना ये उसका महल थोड़ा ही है। अरे भाई जो सदमे आते हैं वो भूल, कुरान हिफ्ज किया पूरा मुकम्मल हाफिज हो चुका था फिर भूल गया, ये उसका महल नहीं। घर से मार्केट में गया, बेगम ने तीन चीजें लाने के लिए कहा। देखो ये बेगम हमारी यहाँ होती है, यहाँ कोई बेगम नहीं, यहाँ तो सब बागम है। ये जो बेगम होती है ये सब हमारी यहाँ बेगमात होती है, यहाँ कोई बेगम नहीं है। घर सब मार्केट में से सब्जी लाने का गम उन्हीं को बिचारियों को है, और वही ठोकरें खाती हैं और जाकर मार्केट में से सौदे लाती हैं। हमारे यहाँ कोई औरत मार्केट में नहीं जाती, वो बेगम है, उसको कोई गम नहीं। उसको कहा तीन चीज़ें लाना, अब मार्केट में जाकर खड़े हैं या भूल गए क्या तीन चीज़ें मंगवाई। अब भागे भागे घर आए हैं, खुश नसीब क्या मंगवाया था आपने, ये भूल ये नेमत नहीं ये अजाब है। तो भूल एक हद तक नेमत है, और उस हद से आगे बढ़ जाएगी फिर वो नेमत नहीं। देखो मेरे भाइयों, गुस्सा अल्लाह की एक नेमत है, गुस्सा जो है अल्लाह की एक नेमत है। दलील दलील, आकाए मदनी को गुस्सा आता था, हुजूर में बुरी सिफत नहीं हो सकती, हुजूर में कोई बुरी सिफत नहीं हो सकती। और हुजूर को हदीसों में कि हुजूर को गुस्सा आता था, अगर अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी की जाए तो हुजूर को इतना गुस्सा आता था जैसे रुखसार में अनार निचोड़ दिया गया। तो हुजूर को गुस्सा आता था, मालूम गुस्सा अच्छी चीज। ये तो दलील नकली हुई, और दलील अकली ये है कि अगर गुस्सा आदमी में गुस्सा ना आए तो फिर इंसान बढ़वा बन जाए। अगर इंसान को गुस्सा ना आए तो बढ़वा बन जाएगा, अपनी आंख से देखेगा उसकी बीवी दूसरे से मुसाफे कर रही है, ये उसके हाथ दबा रहा है, ये उसके हाथ दबा रही है, उसकी बेटी दूसरे से मुसाफे कर रहा है, वो दूसरा उस बेटी के हाथ दबा रहा है, और ये बढ़वा खड़ा के ए हंस रहा है। तो अगर गुस्सा ना हो तो आदमी बढ़वा बन करके रह जाए।
अगर आदमी में गुस्सा ना हो तो अपनी काबिले हिफाजत चीज़ों की हिफाजत ही कोई नहीं करेगा। काबिले हिफाजत चीज़ें क्या हैं? तीन हैं, नफ्स, नफ्स, माल और दीन। ये तीन काबिले हिफाजत चीज़ें हैं, अपनी ज़ात, अपना माल और अपना दीन। हदीस शरीफ में है, मन कुतिल दून दमीही फहुवा शहीदुन, वमन कुतिल दून मालीही फहुवा शहीदुन, वमन कुतिल दून दीनीही फहुवा शहीदुन। काबिले हिफाजत तीन चीज़ें हैं, आदमी की अपनी ज़ात, माल, मजहब। तो अगर गुस्सा ही ना आए तो इन तीन चीज़ों की हिफाजत ही इंसान नहीं कर सकता। लेकिन मेरे भाइयों, गुस्सा एक हद तक नेमत है अल्लाह की, हद से बेहद हो जाए तो ये कोई नेमत नहीं, फिर मुसीबत। गुस्सा आ गया गाय पर भैंस पर, मार मार के जान से मार डाला, ये कौन सी अकलमंदी की बात है? वो एक मौलाना साहब थे, उनके दिमाग का एक स्क्रू ढीला था। वो मुताला कर रहे थे लालटेन भटकी, तो उन्होंने यूं घूर कर देखा, थोड़ी देर हुई फिर भक्ति, कहने लगा मानेगी नहीं। फिर पढ़ने लगे, थोड़ी देर हुई फिर भक्ति, कहने अच्छा अब के तू भपक देखता हूं मैं। फिर पढ़ने में लग गए, थोड़ी देर फिर भक्ति, वह उठे और डंडा लेकर के कचूबर बना दिया, तो किसका नुकसान हुआ भाई? अब ये गुस्से का जो महल उन्होंने लालटेन का कंजूबर बना दिया, ये कोई गुस्से का महल है? ये गुस्सा कोई नेमत नहीं। हम भी पालनपुर में पढ़ते थे और अपने हाथ से रोटी वगैरह पका कर खाते थे। एक वक्त बरसात का जमाना था, बाजार से जो लकड़ी लाए सोख का, वो बरसात पानी में भिगी हुई थी, अब वो जलती नहीं है, इतना धुआं कि सारी आंखें जल गई, मिट्टी की तवी थी, मैंने रोटी बनाकर उसके ऊपर डाली, अब वो तो तवी तो गर्म हो ही नहीं, तो चिपक गई सब। और गुस्सा आया, तवी उठा जोर से मारी, तो रोटी भी गई और तवी भी मिट्टी की गई। फिर बैठकर घंटा भर रोए, फिर भूख लगी तो फिर दूसरी तवी ला करके फिर रोटी पकाई। तो अब ये कौन सा गुस्सा है? अपने ही अपनी तवी खराब कर दी जाकर। तो गुस्से की एक लिमिट है, वहीं तक है, उससे आगे नहीं। बहरहाल ये समझना चाहिए, बुज़दिली अल्लाह की एक नेमत। बुज़दिली समझते हो? बुज़ के माने बकरी और दिल माने हार्ड, बकरी जैसा दिल। बुज़दिल के माने बकरी जैसा दिल। बुज़दिली अल्लाह की एक नेमत। अगर आदमी में बुज़दिली नहीं होगी तो वो खतरों की जगह में छलांग लगाएगा, बगैर डिफेंस, अपना बचाव किए बगैर खतरों की जगह में छलांग लगाएगा। ये हर इंसान में अल्लाह ने बुज़दिली रखी है, उस बुज़दिली की वजह से खतरों की जगह में उतरता है, लेकिन अपनी पूरी तैयारी करके उतरता है, फिर जो होना है होगा। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ग़ज़वे उहुद में जब मैदान में उतरे हैं तो लोहे के दो कुर्ते हुजूर ने ऊपर तले पहन रखे थे, क्यों? मारका बड़ा सख्त था। पर समझने की बात यह है कि अल्लाह ने जो सिफत हमारे अंदर रखी है, कोई बुरी सिफत नहीं। बखीली, बखीली अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, और अगर बखीली हमारे पास न हो तो जैसे भैंसों के पास, घोड़ों के पास, कबूतरों के पास, कौओं के पास कोई बैलेंस नहीं है, हमारे पास भी कोई बैलेंस ना हो। ये तो बखीली की सिफत है जिसकी वजह से हमारे पास बैलेंस है। मगर इसी तरीके से मेहरबानी अल्लाह की एक नेमत है, मगर एक हद तक नेमत है, उससे आगे चली जाएगी फिर मेहरबानी नेमत नहीं है। सांप पर मेहरबानी करना, ये कौन सी नेमत है? वो तुम्हें को डसेगा। तो मेहरबानी एक नेमत है, सखावत एक नेमत है, अच्छी सिफत है, मगर एक हद तक है। कुरान करीम ने फरमाया कि वला तबसुत कुल्लल बस्त
فَتَقُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا, अगर सारा हाथ मुट्ठी बिल्कुल खोल खोल दोगे तो हिम्मत हार कर बैठ जाओगे, तुम्हारे पास ढेला नहीं रहेगा। तो सखावत एक अल्लाह की नेमत है मगर एक हद तक है। तो सिफाते हसना और सैया जो कहते हैं वो कहते हैं बाकी अल्लाह ने जितनी सिफतें हमारे अंदर रखी हैं सब अल्लाह की नेमत है एक हद तक, उस हद तक आगे जाएंगी फिर वो नेमतें नहीं। तो असल मजमून तो मैं ये बयान कर रहा था कि भूल अल्लाह की एक नेमत मगर वो एक हद तक है, इसीलिए आखिरत में ये भूल ख़त्म हो जाएगी। क्यों? आखिरत में पनपने के लिए भूल की कोई ज़रूरत नहीं। कुरान करीम में है यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु मा सअ, कयामत के दिन जब दूसरी ज़िंदगी मिलेगी तो दूसरी ज़िंदगी मिलते ही पीछे की तमाम बातें एकदम याद आ जाएंगी। यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु मा सअ, जो काम उसने किए हैं वो सारे काम याद आ जाएंगे। क्यों? आखिरत में भूल की ज़रूरत नहीं है। जब भूल की ज़रूरत नहीं रहेगी तो पिछली सारी भूली हुई बातें याद आ जाएंगी। तो आदमी भूलता है, हम सुबह से शाम तक कितनी चीज़ें पढ़ते हैं वो सारी थोड़ी याद रहती हैं, कुछ याद रहती हैं कुछ भूलते हैं। तो दीगर सहाबा भी बातें हुजूर की सुनते थे भूलते थे। हज़रत अबू हुरैरा के साथ इम्तियाज़ वो चादर वाला वाकया पेश आया, उसके बाद वो फरमाते हैं मैंने हुजूर की जो भी बात सुनी याद हो गई फिर मैं भूला नहीं। तो कहा ये दो वजह हैं, ये कहा एक तो हर वक्त हुजूर की खिदमत में पड़ा रहता था और एक ये मौजज़ा पेश आया, इन दो वजह से मुझे बहुत ज़्यादा हदीसें याद हैं और मैं बयान करता। तो खैर असल मजमून तो मैं ये बयान कर रहा था कि तमाम सहाबा ने दुनिया के धंधों के साथ दीन सीखा है। बाग वालों ने बागों की परदाख्त की है, खेत वालों ने खेतों की काश्त की है, बिजनेस वालों ने कारोबार किए हैं, सब कामों के साथ दीन सीखा है। लिहाजा मेरे भाइयों दीन सीखो, दुनिया तो आप सीखते ही हैं अपनी ज़रूरत की, सब हजरात सीखे हुए हैं लेकिन दीन सीखो, उसके लिए वक्त निकालो। अगर रोज़ाना आधा घंटा निकाल लो तो भी इंशाअल्लाह काम हो जाएगा, साल दो चार पाँच साल में आप दीन सीख लेंगे, दीन का ज़रूरी हिस्सा सीख लेंगे। और इस मुल्क में अब कहत साली नहीं है, अब अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में उलमा आ गए हैं, बहुत जईद अच्छी इस्तेदादों वाले भी उलमा हैं, लिहाजा उनमें से जो मोतबर उलमा है उनका इंतखाब करो और थोड़ा वक्त निकाल कर दीन सीखो। अगर खुद दीन नहीं सीखोगे तो इस मुल्क में गुमराहियाँ भी इतनी हैं कि तुम उन गुमराहियों से बच नहीं सकोगे। डायरेक्ट कुरान और हदीस के करीब जब तक नहीं जाओगे गुमराहियों से बच नहीं सकोगे। सुबह और शाम मालूम नहीं कौन शख्स कुरान और हदीस के नाम पर क्या पट्टी पढ़ा दे। हमारे मुल्कों में तो बेहिसी है,